أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين فلولا كانت قرية بلا کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی آمنت کہ ایسے وقت ایمان لے آتی فنفعہا ایمانہا کہ اس کا ایمان اسے فائدہ پہنچا سکتا الا قوم یونس البتہ صرف یونس کی قوم کے لوگ ایسے تھے بھلا کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی کہ ایسے وقت ایمان لے آتی کہ اس کا ایمان اسے فائدہ پہنچا سکتا البتہ صرف یونس کی قوم کے لوگ ایسے تھے لما آمنوا جب وہ ایمان لے آئے کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا تو ہم نے دنیاوی زندگی میں رسوائی کا عذاب ان سے اٹھا لیا ومتعناہم الی حین اور ان کو ایک مدت تک زندگی کا لطف اٹھانے دیا۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالی نے پہلے مختلف عقائد کا بیان فرمایا کہ ایک مسلمان کو کن عقائد کا حامل ہونا چاہیے، پھر اللہ تبارک و تعالی نے مختلف اقوام کے واقعات سنائے جنہوں نے انکار کیا تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا واقعہ آپ کے سامنے آیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا واقعہ آپ کے سامنے آیا، فرعون کا واقعہ آپ نے پڑھا۔ یہ دونوں وہ اقوام تھیں جنہوں نے انبیاء کے پیغامات کو جھٹلایا تھا۔ جن عقائد کا یہاں اللہ بیان فرما رہا ہے ان عقائد کو انہوں نے جھٹلایا تھا، اور ان کا جو انجام تھا اللہ تبارک و تعالی نے وہ بیان فرمایا، گویا کہ قریش مکہ کو اور ان کے وساطت سے پوری دنیا کے انسانوں کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اگر تم لوگ بھی اسی راستے پر چلے تو تمہارا بھی یہی انجام ہوگا۔ یہاں اب ایک تیسرا واقعہ بیان ہو رہا ہے، حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا واقعہ۔ اس سے پہلے فرعون کے واقعے کے بیان میں آپ نے پڑھا کہ جب فرعون نے آخری لمحات میں کلمہ پڑھنے کی کوشش کی، ایمان لانے کی کوشش کی، تو اسے کہا گیا کہ اب ایمان لاتے ہو حالانکہ اس سے پہلے تم نے ساری زندگی بغاوت کی، گویا کہ اب تمہارا ایمان معتبر نہیں ہے۔ اور اس کے ضمن میں آپ نے وہ حدیث بھی پڑھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے کی توبہ قبول فرماتا ہے جب تک وہ حالت غرغرہ کا شکار نہ ہو، یعنی ایک وقت آتا ہے کہ پھر اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ تو اسی مناسبت سے قوم یونس کا واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ انہوں نے عین آخری لمحات میں ایمان قبول کیا، عین آخری لمحات میں یہ مومن بن گئے، اور ابھی عذاب ان پر پوری طرح آیا نہیں تھا، یا یوں کہہ لیجئے کہ اجتماعی طور پر ان پر ابھی حالت غرغرہ طاری نہیں ہوئی تھی۔ اس سے پہلے پہلے یہ ایمان لے آئے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی توبہ کو بھی قبول فرمایا اور ان کا ایمان بھی معتبر قرار دیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کا تعلق بنی اسرائیل کے انبیاء میں سے تھا، لیکن ان کی بعثت بنی اسرائیل کی طرف نہیں ہوئی، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں آشوری اقوام کی طرف بھیجا تھا۔ آشوری اقوام یہ تاریخ میں بڑی معروف اقوام گزری ہیں، بہت معروف قوم ہے، اور ان کی اپنی سلطنت تھی، ان کا پایہ تخت نینوا میں تھا۔ نینوا جو ہے یہ عراق کا جو صوبہ ہے موصل، اس کے قریب میں دجلہ کے کنارے میلوں پر ان کا یہ پایہ تخت پھیلا ہوا تھا۔ 120,000 کے قریب ان کی تعداد تھی، گویا کہ ایک بڑی تعداد میں تھے۔ ان کی طرف اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا یونس علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت یونس علیہ السلام طویل عرصے تک ان کو تبلیغ فرماتے رہے، بعض حضرات فرماتے ہیں کہ 70 برس تک حضرت یونس علیہ السلام ان کو تبلیغ فرماتے رہے، لیکن قوم کے لوگ ایمان نہ لائے۔ جب ایمان نہیں لائے، اور اس وقت بظاہر کوئی امکانات بھی نہیں تھے کہ یہ ایمان لائیں گے، تو جیسے نافرمان اقوام کا انجام ہوتا ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یونس علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ ان کو عذاب کا
अजाब की खबर सुना दो कि तीन दिन के बाद इन पर अजाब आएगा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम को खबर सुनाई कि तीन दिन के बाद तुम्हारे ऊपर अजाब आएगा। अब जब अल्लाह ताला किसी कौम पर अजाब भेजता है तो वहां से पैगंबर को निकाल लिया जाता है, जो अहले ईमान होते हैं उन्हें बहिफाजत निकाल लिया जाता है। तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम भी अल्लाह तबारक व ताला की इजाजत से उस बस्ती से बाहर तशरीफ ले गए। उधर कौम की सूरत हाल ये थी कि उन्होंने आपस में मशवरा किया और एक दूसरे को कहा कि जरा देखो कि रात को यूनुस अपने घर में होते हैं या नहीं। अगर तो वो अपने घर से चले जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि वाकईतन अजाब आने वाला है। चुनाचे जब उन्होंने देखा तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तो वहां नहीं थे। अब वो समझ गए कि हमारे ऊपर अजाब आने वाला है। और फिर उन्होंने अजाब के कुछ इब्तदाई आसार भी देखे कि एक बादल सा उन पर छा गया था, और बाज़ तफसीरी रिवायात में आता है कि ऐसा स्याह बादल था धुएं की तरह कि उसकी वजह से उनकी छतें भी स्याह हो गई थी। तो ये इब्तदाई आसार देखकर वो सारी की सारी कौम बमा अपने बच्चों के, अपनी औरतों के और बाज़ रिवायात में जानवरों तक के, वो अपनी बस्ती से बाहर आए और एक मैदान में खड़े होकर उन्होंने खूब आहोजारी की अल्लाह तबारक व ताला के हुजूर कि हम अपने गुनाहों से तौबा तायब होते हैं। चुनाचे अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमा ली, उनका ईमान मोतबर करार पाया। और जो अजाब आना था अभी आया नहीं था, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उस अजाब को रोक दिया। उधर यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर थे और मुंतजिर थे कि इनका अंजाम क्या होता है। जब तीन दिन गुजर गए और उन पे अजाब न आया, अजाब तो अल्लाह ने वापस ले लिया था, तो और यूनुस अलैहिस्सलाम को तो खबर नहीं थी कि वहां क्या हुआ। उनकी कौम में एक उसूल था, मुफस्सरीन फरमाते हैं कि उनके यहाँ ये रिवाज था कि अगर कोई शख्स दावा करता और बाद में दावे को साबित न कर पाता तो उसे सजाए मौत दी जाती थी। तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने यह समझा कि अब अजाब तो उन पे आया नहीं, एक दावा मैंने किया था जो सच्चा साबित नहीं हुआ, तो उन्होंने वहां से हिजरत करने का इरादा किया। अब पैगंबर जितने आला मर्तबे पर होता है तो इतने आला मर्तबे पर फायज शख्सियत की कोई मामूली सी चूक भी अल्लाह के नजदीक काबिल गिरफ्त ठहरती है। अब पैगंबर तो जाहिर है कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपने जो पैगंबराना फराइज थे वो पूरे तरीके से अंजाम दिए। अल्लाह ताला जब किसी को पैगंबर बनाता है तो अल्लाह को तो मालूम है कि कौन कौन पैगंबरी के लायक है, कुछ किस के सर पर नबूवत का ताज सजाना है। ये माजूली तो दुनिया में होती है कि चूंकि इंसान नाकिस है, मैं अगर किसी को किसी ओहदे पर फाइज करूंगा तो चूंकि मेरा इलम नाकिस, मैं नाकिस, तो मुमकिन है कि वो उस काबिल ना हो। अल्लाह के हाँ तो ये नहीं है। अल्लाह तो जब किसी को नबी बनाता है तो अल्लाह के इलम में होता है कि ये नबूवत के ताज के लायक है, तो नबूवत में तो माजूली नहीं होती। और वजह यही है कि पैगंबर अपने जो रिसालत के फराइज होते हैं उन्हें पूरे तरीके से अंजाम देता है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तो अपने फराइज अंजाम दे चुके थे, बरस हा बरस तक अपनी कौम को तबलीग करते रहे और अल्लाह की इजाजत से वहां निकले थे। लेकिन अब ये जो इन्होंने हिजरत का फैसला फरमाया, इसमें अल्लाह तबारक व ताला की रजा शामिल नहीं थी और अल्लाह की इजाजत से पहले इन्होंने हिजरत का फैसला फरमा लिया। अब आम आदमी के लिए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, अगर कोई शख्स हिजरत करता है तो करता फेरे, इसमें कोई गुनाह वाली बात नहीं है। लेकिन जैसे मैंने अर्ज किया कि पैगंबर जितने बुलंद मर्तबे पर फायज होता है वहां अल्लाह की रजा के बगैर इतनी मामूली सी जो उसका फैसला होता है वो भी अल्लाह के नजदीक काबिल गिरफ्त ठहरता है। चुनाचे अल्लाह को सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम की ये अदा पसंद ना आई और अब उन पर आजमाइशों का एक सिलसिला शुरू हुआ। चुनाचे हिजरत के इरादे से जब वो निकलते हैं तो समुंदर या दरिया के किनारे पहुंचते हैं, तो दरिया के किनारे से यूनुस अलैहिस्सलाम एक किश्ती में सवार होकर अपने सफर के लिए रवाना हुए। किश्ती भरी हुई थी। जब किश्ती बीच दरिया में पहुंची तो वहां भंवर में फंस गई, तूफान में फंस गई। अब उस जमाने में वहां के मल्लाहों का ये रिवाज था, उनके यहाँ ये मारूफ था कि अगर कोई गुलाम
अपने मालिक की इजाजत के बगैर आता है, मालिक से भाग के आता है और हमारे यहाँ किश्ती में सवार हो जाता है, तो उसकी वजह से फिर किश्ती पे इस तरह का मसला बनता है और इस तरीके से किश्ती तूफान का शिकार होती है। तो जब ये किश्ती तूफान का शिकार हुई तो उसके मल्लाह ने अपनी उसी रस्म के मुताबिक कहा कि सवारियों में से कोई ऐसा शख्स है जो कि अपने मालिक की इजाजत के बगैर आया है, कोई ऐसा गुलाम है जो मालिक से भाग कर आया है, तो उसकी वजह से हम सब पर यह मुसीबत आ रही है। तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि मालिक की इजाजत के बगैर तो मैं जा रहा हूं, तो मुझे तुम दरिया में गिरा दो। तो उनके चेहरे पर पैगंबराना वजाहत थी, पैगंबराना शख्सियत थी, तो उनकी वजाहत और शख्सियत को देखकर मल्लाह कहने लगा या लोग कहने लगे कि आप तो ऐसे मालूम नहीं होते, तो वो उनको उतारने पर तैयार नहीं थे और उस शख्स की तलाश में थे जो मालिक से भागा है। यूनुस अलैहिस्सलाम यही फरमा रहे थे कि भाई वो मैं हूं। कोरा डाला गया, रिवायात में आता है कि 2-3 दफा कोरा डाला गया और हर मरतबा यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम के साथ वो कोरा निकलता था। चुनाचे बहरहाल किश्ती से वो उतर गए। बास हजरात फरमाते हैं कि उन्होंने खुद ही किश्ती से अपने आप को उतार दिया। अब जैसे ही पानी के सपुर्द हुए तो अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से वहां एक मछली मौजूद थी, जिस मछली ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने पेट में ले लिया। तो उनके पेट में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कुछ अरसा रहे। कितना अरसा रहे कुरान करीम में इसका जिक्र नहीं है, न किसी रिवायत में इसकी सराहत है। मुख्तलिफ मालूमात की बुनियाद पर मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ आरा कायम की हैं। कुछ हजरात फरमाते हैं कि चंद घंटे थे, कुछ हजरात फरमाते हैं कि 3 दिन थे, कुछ हजरात फरमाते हैं कि 40 दिन थे। तो बहरहाल वो मछली के पेट में कुछ अरसा उनको रहना पड़ा और मछली के पेट को अल्लाह तबारक व ताला ने ये अहकामात दिए हुए थे कि ये तुम्हारी गिजा नहीं है, बल्कि फिलहाल तुम्हारे पेट को हमने इनके लिए कैदखाना बनाया हुआ है। तो अल्लाह के हुक्म से हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक के तमाम आज़ा सलामत रहे। अलबत्ता मछली के पेट में गरमाइश की वजह से उनकी जिल्द मुबारक में कुछ नरमी आ गई थी। कुछ हजरात फरमाते हैं कि उनके जिस्म के बाल झड़ गए थे और वो उस अंधेरे में, मछली के पेट के अंधेरों में उनकी जुबान पर यह दुआ जारी हुई, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, जिसका जिक्र कुरान करीम में भी है, फनादा फिज़्ज़ुलुमात, कि उन्होंने पुकारा उन अंधेरों में। यानी उस अंधेरे का तस्वूर भी इंसान नहीं कर सकता कि एक जानवर के पेट में कितनी जुल्मतें होंगी, कितने अंधेरे होंगे, तह पर तह है और फिर जानवर के पेट के आलाइशात हैं और मुख्तलिफ चीज़ें हैं, तो किस कदर वहाँ पर अंधेरा होगा और क्या सूरत हाल होगी, ये तो कोई आदमी उसका तस्वूर भी नहीं कर सकता। और चंद घंटे क्या, चंद दिन क्या, एक लम्हे के लिए भी ऐसे माहौल में रहना ये इंसान के लिए मुमकिन ही नहीं है। तो बहरहाल शख्सियत जितनी बुलंद होती है, ईमान जितना बड़ा होता है, आजमाइश भी अल्लाह की जानिब से उतनी ही बड़ी आती है। बरगुजीदा पैगंबर थे, अल्लाह जल्ल जलालुहु के मुकर्रब तरीन शख्सियात में से थे, तो अल्लाह जल्ल जलालुहु की जानिब से आजमाइश भी उतनी ही सख्त थी और अल्लाह ने उनकी ज़ुबान पर यह दुआ जारी करवा दी, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और या अल्लाह आपकी ज़ात पाक है, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, यकीनन मैं ही हूँ अपने आप पर जुल्म करने वालों में से। चुनाचे अल्लाह तबारक व ताला की जानिब से जब उनकी आजमाइश ख़त्म होने का वक्त आया तो मछली ने समुंदर के बाहर उन्हें रेत पर डाल दिया। अब वो रेत थी, चटियल मैदान था, वहाँ कोई साया नहीं था। उसका जिक्र कुरान करीम में है सूरह सफात में, फनबदनाहु बिलआराई वहुवा सकीम, कि हमने उनको डाल दिया उस चटियल मैदान में और वो बीमार थे। सकीम बीमार को कहते हैं। और मैंने अर्ज किया कि उनका जिस्म मुबारक सही सालिम था, बस सिर्फ जिल्द पर कुछ गरमाइश के आसार थे और शायद बाल भी उनके झड़ गए थे और कमजोरी थी। तो अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें इस तरीके से चटियल मैदान में ला पहुंचाया। अब अल्लाह के बरगुजीदा बंदे थे तो अल्लाह की रहमतें भी उनके साथ थीं, तो अल्लाह जल्ले जलालुहु ने कद्दू की बेल वहां उगा दी।
وَأَنْبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينٍ, अल्लाह तबारक व ताला ने वहाँ पर कद्दू की एक बेल उगा दी। कद्दू के बारे में आता है कि ये मरतूब गिज़ा है और इसका जो इसके जो पत्ते होते हैं वो उसमें नरमी होती है, तो बहरहाल इनके लिए मुफीद होगी। तो अल्लाह तबारक व ताला ने वो बेल इनके ऊपर उगा दी और इस तरीके से इनके ऊपर साए का बंदोबस्त फरमाया। और वहाँ एक जंगली बकरी अल्लाह के हुक्म से आती थी और यूनुस अलैहिस्सलाम को अपना दूध पिला के जाती थी। तो इस तरीके से अल्लाह जल्ल जलालू ने उनकी जिस्मानी तवानाई को बहाल करने के मौके फराहम किए। कद्दू के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान का मफहूम है कि ये मेरे भाई यूनुस अलैहिस्सलाम की सब्जी है, क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ये उगाई थी। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत का मफहूम है कि कद्दू जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरगूब ग़िज़ा थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई ऐसा शोरबा तनावल फरमाते थे जिसमें कद्दू की काशें हों, कतलें हों, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शोरबे में से कद्दू की वो काशें या कतलें तलाश कर करके तनावल फरमाते थे। तो ये जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाओं में से एक है। तो अल्लाह जल्ल जलालुहु ने इस तरीके से सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम को उस आजमाइश से निजात दी, उनको शिफा मिली और फिर वो अपनी कौम में तशरीफ़ ले गए। उनकी कौम मोमिन हो चुकी थी और कुछ अरसे तक अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी कौम को फिर दुनिया में रहने का मौका फराहम किया, जब तक अल्लाह जल्ल जलालुहु की मशीयत थी। तो यहाँ इस आयत में अल्लाह ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम का जिक्र किया है, गोया कि ये बताया जा रहा है कि पीछे कौम फिरौन और कौम नूह के वाकयात तुमने सुने, ये वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह जल्ल जलालुहु के अहकामात को ठुकराया, तो उनका ये नतीजा हुआ। और ये वो कौम थी जिन्होंने पहले तो ठुकराया लेकिन फिर तौबा तायब हो गए, अपनी ज़िंदगी में तौबा तायब हो गए हालत गरगरा आने से पहले, अजाब के मौके सामने देखने से पहले, चूँकि वो राह रास पर आ गए तो अल्लाह जल्ल जलालुहु ने उनको निजात दे दी। गोया के पढ़ने वाले के सामने अकायद के बयान के बाद दोनों किस्म की मिसालें आ जाती हैं कि उन अकायद का इनकार करने वालों का क्या अंजाम हुआ और उन अकायद को तस्लीम करने वाले चाहे आखिरी लम्हात में ही तस्लीम क्यों न किया हो, लेकिन बहरहाल जब तक अल्लाह ने मोहलत रखी है उस मोहलत के आखिर में भी अगर कोई तस्लीम कर ले तो अल्लाह तबारक व तआला उसको भी निजात अता फरमाते हैं। तो फरमाया फलौला कानत क़रियतुन, भला कोई ऐसी बस्ती क्यों न हुई। क़रिया बस्ती को कहते हैं। आमनत कि ईमान ले आती, कब, ऐसे वक्त में, फनफ़ाहा ईमानुहा कि जब उनका ईमान उनको फायदा पहुंचाता। ईमान फायदा उसी वक्त पहुंचाता है जब तक किसी शख्स पर आखिरत के जो मराहिल हैं वो मुनकशिफ ना हो जाएं, और आखिरत के मराहिल उसी वक्त मुनकशिफ होते हैं जब आदमी के ऊपर आदमी को मौत के जो आसार हैं वो वजाहत के साथ नजर आने लग जाए, चाहे वो तिबाई मौत हो या अजाब छा जाने की शक्ल में उसकी मौत हो जैसे फिरौन और उसकी कौम के ऊपर आई। तो फरमाया कि जब ईमान उसको फायदा देता है ऐसे वक्त में भला ये कौम ईमान क्यों नहीं लाई। और इल्ला कौम यूनुस, अलबत्ता सिर्फ यूनुस के कौम के लोग ऐसे थे, यानी दुनिया में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के लोग ऐसे थे जो कि अल्लाह की जानिब से मिली हुई मोहलत के बिल्कुल आखिरी लम्हात में ईमान ले आए। अगर वो थोड़ी सी भी ताखीर करते तो मोहलत का इख्तिताम हो जाता और फिर मामला मुख्तलिफ होता। लम्मा आमनु, जब वो ईमान ले आए, कशफना अनहुम, तो हमने उठा दिया, खोल दिया, यानी हमने ख़त्म कर दिया उन पर से अज़ाब अल-ख़िज़्य फ़िल हयाति दुनिया, और रुसवाई वाला अजाब दुनियावी ज़िंदगी से, यानी उनकी दुनियावी ज़िंदगी में हमने उन पर से अजाब उठा लिया। वमत्तअनाहुम इला हीन, और उनको एक मुद्दत तक ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाने दिया। वलौ शाअ रब्बुका, और अगर आपका रब चाहता, लआमन मन फिल अर्ज़ी कुल्लुहुम जमीआ, तो रोए ज़मीन पर बसने वाले सब के सब ईमान ले आते। अफ़ा अंत तुकरिहु नास, तो क्या आप लोगों पर ज़बरदस्ती करेंगे, हत्ता यकूनु मुमिनीन, ताकि वो सब मोमिन बन जाएं। मुख्तलिफ वाक़ियात अल्लाह तबारक व ताला ने सुनाए।
اب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بطور تسلی کی ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ یہ جو آپ کی قوم ایمان نہیں لا رہے ان میں سے جو لوگ کفر پر ڈٹے ہوئے ہیں تو یہ ڈٹے ہی رہیں گے. دنیا میں ایسا ہوتا آیا ہے کہ بہت ساری اقوام کے لوگ ایمان نہیں لاتے, جیسے پچھلے واقعات اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائے. اور یہ اللہ کی مشیت ہے. اللہ کی مشیت اگر ہوتی تو سارے کے سارے لوگ مسلمان ہوتے. ایک جگہ اللہ نے فرمایا لہد الناس اجمعین, اگر اللہ چاہتا تو وہ سب کو ہدایت دے دیتا. ایک جگہ فرمایا لجعل الناس امتا واحدہ, اگر اللہ چاہتا تو پوری دنیا کے انسانوں کا ایک گروہ بنا دیتا. نظریاتی اعتبار سے وہ ایک عقیدے پر ہوتے, عقیدے توحید پر ہوتے, لیکن یہ اللہ جل جلالہ کی مشیت نہیں ہے کہ وہ زبردستی جبر کے ساتھ سب لوگوں کو راہ راست پر چلائے. اللہ جبر انسان پر مسلط نہیں کرتا. ولو شاء کا مطلب یعنی اللہ اگر چاہتا, یعنی اگر اللہ جبر کے ذریعے لوگوں کو ہدایت پر لاتا تو سب مسلمان ہوتے, سب ایک قوم ہوتی, ایک نظریہ ہوتا, کوئی اختلاف نہ ہوتا. لیکن یہ اللہ جل جلالہ کی مشیت نہیں ہے. اللہ انسان پر جبر کو مسلط نہیں کرتا. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے سامنے دونوں راستے رکھے ہیں, ہدایت کا بھی راستہ رکھا اور ضلالت کا بھی راستہ رکھا. دونوں راستوں کی وضاحت انسان کے سامنے ہے. نیک راستے کی وضاحت کرنے کے لیے اللہ نے پیغمبروں کو مبعوث فرمایا, اپنے کلام کے ذریعے انسان کو سعادت بخشی, اور ایسا ماحول اللہ نے پیدا کیا کہ جس ماحول میں رہتے ہوئے انسان راہ راست پر چل سکتا ہے. تو یہ تمام اسباب اللہ نے انسان کو نیک راستے پر چلنے کے لیے پیدا فرمائے. اب اس کے باوجود اگر کوئی نیک راستے پر نہیں چلتا تو اللہ کسی پر جبر نہیں کرتا کہ وہ زبردستی کسی کو راہ راست پر لے آئے. تو یہی فرمائے کہ اگر اللہ چاہتا تو روئے زمین پر بسنے والے سب کے سب ایمان لے آتے, یعنی پھر کوئی سیکنڈ آپشن ہی نہ ہوتا, پھر تو سارے مومن ہوتے, جبر ہوتا. لیکن اللہ کی یہ مشیت نہیں ہے, یہ اللہ کی سکیم نہیں ہے. آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور تسلی کی پھر ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ یہ جو لوگ ایمان نہیں لا رہے تو یہی اللہ کی مشیت ہے کہ یہ اگر ایمان لائیں گے تو اپنے اختیار سے لائیں گے, زبردستی ان کو مومن نہیں بنایا جا سکتا. یعنی آپ جو جس حد تک غمگین ہیں اور ان کے لیے فکر مند رہتے ہیں تو آپ کے ذمے تو پہنچانا ہے. زبردستی آپ ان پر دین مسلط نہیں کر سکتے. آپ کے ذمے پہنچانا ہے اور آپ نے پہنچا دی. ان علیک الا البلاغ, آپ کے ذمے صرف اور صرف کیا ہے؟ پہنچانا. اور پہنچانے کے بعد آپ کی ذمہ داری ختم. لہٰذا آپ کو مطمئن رہنا چاہیے, لا اکراہ فی الدین, دین میں تو کوئی جبر نہیں ہے. زبردستی انسان کسی کو ہدایت پہ نہیں لا سکتا. اس میں دین کی دعوت دینے والے ہر شخص کے لیے ایک لائحہ عمل بھی ہے کہ آپ زبردستی کسی کو راہ راست پر نہیں لا سکتے. آپ کے ذمے بتانا ہے کہ اگر ایک باپ اپنے بیٹے کی ہدایت کے لیے کوشاں ہے تو وہ اسباب اختیار کر سکتا ہے, اس کو جبرن ہدایت اس پر مسلط نہیں کر سکتا. مسلط نہ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باپ اپنے بچے پر سختی نہیں کر سکتا. ظاہر ہے باپ کا دائرہ اختیار ہے, وہ سختی کر سکتا ہے, لیکن بعض اوقات اس کے باوجود بھی وہ راہ راست پر نہیں آئے گا. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ نے نتیجہ اپنے پاس رکھا ہے, آپ کو سبب دے رکھا ہے. سبب آپ اختیار کیجئے جس طریقے سے بھی ہو, مصلحت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, اور اس کے بعد نتائج اللہ کے ہاتھ میں ہیں. چنانچہ بعض اوقات آپ کسی کو ایک آدھ دفعہ کہیں گے وہ راہ راست پہ آ جائے گا, اور کبھی آپ الٹے بھی کھڑے ہو جائیں تو کوئی راہ راست پہ نہیں آتا. آپ دیکھتے ہیں اپنی زندگی میں, انسان مشاہدہ کرتا ہے کہ کبھی کبھار ہدایت کے الفاظ اثر ہی نہیں کرتے. تو وجہ یہی ہے کہ نتیجہ اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے. ہم نتیجے کے مکلف نہیں ہیں, ہم سبب کے مکلف ہیں, محنت کے مکلف. تو ہم میں سے ہر شخص دین کا پیغام پہنچائے گا, اور جتنا اس سے ہو سکے ممکنہ حد تک توانائی صرف کر کے دین کا پیغام پہنچائے گا, اس کے ہم مکلف ہیں. اب اس پیغام میں اثر کتنا پیدا ہوتا ہے یہ ہمارا دائرہ اختیار نہیں, اور اس حوالے سے ہم سے باز پرس بھی نہیں ہے. ہم سے باز پرس ہونی ہے پہنچانے کی, کہ پہنچایا یا نہیں پہنچایا, کس حد تک دین کے لیے کوشش کی. میں بارہا عرض کرتا رہتا ہوں کہ صرف ہم اگر نماز پڑھ لیں, روزہ رکھ لیں, حج کر لیں, عمرہ کر لیں, زکوٰۃ دے دیں, تو یہ چیزیں نجات کے لیے کافی نہیں ہیں. یہ گزشتہ امتوں کے لیے تو کافی تھیں کیونکہ ان کے ہاں دعوت کا کام پیغمبروں کا تھا. ہماری امت کے لیے یہ کافی نہیں ہے
क्योंकि इस उम्मत के जिम्मे अल्लाह ने दावत का काम लगा रखा है और इसीलिए इसको बेहतरीन उम्मत करार। कुंतुम खैरा उम्मा उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों की तरफ निकाली गई। और क्यों बेहतरीन हो? तअमुरून बिल मारूफ, तुम अमर बिल मारूफ करते हो। ये नहीं कहा तुम नमाज पढ़ते हो, तुम रोजा रखते हो, तुम हज करते हो, तुम जकात देते हो, तुम बहुत नेक आदमी हो, ये नहीं फरमाया। बल्कि फरमाया तुम अमर बिल मारूफ करते हो, व तनहौना अनिल मुनकर, और तुम बुराई से रोकते हो। अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, ये दो वो सिफात हैं जो कि इस उम्मत की वजह इम्तियाज है। अगर उम्मत ये छोड़ दे तो अपनी इम्तियाज खो बैठेगी। अल्लाह ने जो बेहतरीन उम्मत का टाइटल दे रखा है, अल्लाह ने जो इस उम्मत को इमामत का मनसब दे रखा है, वो खत्म हो जाएगा और उम्मत उसको खोती जा रही है। हर शख्स इससे, हम में से कितने लोग हैं जिनके दिलों में ये दर्द है कि ये मेरे बच्चे नमाज नहीं पढ़ते, ये मेरी कौम नमाज की तरफ रागिब नहीं है, मेरे मोहल्ले के लोग कुरान से दूर हैं, मैं खुद कुरान से दूर हूँ, मेरे घर वाले कुरान से दूर हैं। हम में से कितने के दिलों में ये दर्द मौजूद है? बस ज़्यादा से ज़्यादा मस्जिद चले गए, चार रकात पढ़ लिए और वापस, और रमज़ान में रोज़े रख लिए, कभी दो चार पैसे अल्लाह के रास्ते में दे दिए, एक आधा हज और उमरा कर लिया और जी हमारी मुसलमानी है। तो मैंने अर्ज किया कि जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने की हैसियत से ये इबादात हमारे लिए काफ़ी नहीं है। ये तो हमारे सिलेबस का एक हिस्सा है, और अगला हिस्सा जो पूरा पड़ा है वो मुआशरती है। हमारा दीन इनफरादी दीन नहीं है, ये मुआशरती मजहब है, ये मुआशरे की तश्कील के लिए आया। जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तय्यबा में मुआशरे की तश्कील फरमाई थी और उम्मत के लिए एक लाह अमल मुरतब फरमाया था कि तुमने सोसाइटी को कैसे तश्कील देना है। तो हम में से हर शख्स के जिम्मे ये फ़र्ज है कि हम सोसाइटी की तश्कील में अपना किरदार अदा करें, जितना हमसे हो सके हम अदा करें। और वो इसी तरीके से होगा कि हर शख्स अपने ऊपर दीन के इस काम को सवार कर ले, उठते बैठते इसको अपना वजीफा बना ले कि जहाँ अपना काम करता है वहाँ साथ साथ अगले बंदे को दीन का पैगाम भी पहुँचा दे। लेकिन पैगाम पहुँचाने से पहले उसको सीखे कि पहुँचाना कैसे है, ये काम भी सीखने वाला है। जैसे दुनिया के दीगर काम सीखे जाते हैं तो दावत का काम भी सीखा जाता है। नसीहत बाकायदा लाह अमल के बाद होती है, ऐसा नहीं होता कि मुँह उठाकर किसी को नसीहत कर बैठो, अगला आदमी दो जुमले कहेगा और बस। तो पहले इंसान अपने आप को तरबियत के मरहले से गुजारे कि दावत होती क्या है, दावत दी किस तरह जाती है, और फिर दावत के नतीजे में मराहिल हम पर कौन से आ सकते हैं। ये तमाम बातें जब मद्देनजर होंगी फिर अल्लाह तबारक व तआला मुख्तलिफ मराहिल को आसान कर देता है। वमा कान लिनफ्सिन अन तुमिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, और किसी भी शख्स के लिए ये मुमकिन नहीं है कि वो अल्लाह की इजाजत के बगैर मोमिन बन जाए। वयजअलुर्रिज्सा अलल्लज़ीन ला याकिलून, और जो लोग अकल से काम नहीं लेते अल्लाह उन पर गंदगी मुसल्लत कर देता है। रिज्स कहते हैं गंदगी को। दुनिया में जो भी काम होता है अल्लाह की इजाजत से होता है। अगर कोई शख्स मोमिन बनता है तो वो अल्लाह की इजाज़त से और अल्लाह की तौफीक से होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक आदमी अल्लाह की इजाज़त और अल्लाह के तौफीक के बगैर ईमान ले आए और इसी तरीके से अल्लाह की तौफीक के बगैर वो नेक काम करने लगे। और मैं पहले बारहा अर्ज कर चुका हूँ कि तौफीक किसको कहते हैं, कि अल्लाह ने इंसान के अंदर मादा रखा है कि वो नेक और बद में इम्तियाज कर सकता है। अब अगर कोई आदमी अपनी इस सलाहियत को जाया न करे, नेक और बुरे में तमीज को जाया न करे, दिल में हिदायत की तलब रखे, तो अल्लाह ताला उसे हिदायत दे देता है। और अल्लाह जब हिदायत देता है तो यह गोया अल्लाह के इज़्ज़न से होता है। और अगर कोई आदमी अपने अंदर मौजूद उस सलाहियत को जाया कर बैठे तो बुरे रास्ते पर चल पड़ेगा, तो गोया कि वो भी अल्लाह के इज़्ज़न से होता है। अल्लाह इंसान के लिए खैर का रास्ता भी आसान करता है, बुराई का रास्ता भी आसान करता है। इंसान अपनी मर्जी से जब नेक रास्ते पर कदम रखता है तो अल्लाह उसके लिए नेक रास्ते को आसान करता जाता है। इसी तरह इंसान जब अपनी मर्जी से बुराई के दलदल में कदम रखता है तो अल्लाह उसके लिए बुराई के रास्ते को आसान करता है। आज तो ये मिसालें समझना आसान है ना। हम देखते हैं कि एक इंसान किस तरीके से दरिंदे से बढ़कर जालिम होता है। बज़ाहिर वो कलमा गो है, आपको मस्जिद की पहली सफ में भी नजर आएगा, लेकिन जब कौम मुश्किल में होगी तो वो पेट्रोल नहीं देगा, जैसे आजकल हो रहा है। जब रमजान आएगा लोगों की जरूरियात होंगी तो वो चीजें बढ़ा देगा, कीमतें बढ़ा देगा। लोग मरेंगे तो कफन की कीमत बढ़ा देगा। लोगों के पास आटा नहीं होगा तो वो आटे की कीमतें बढ़ा देगा।
और ये करने वाले कौन होंगे, ये हम में से लोग होंगे, और ये हम क्यों करेंगे, क्योंकि खैर और शर का पैमाना हम खत्म कर चुके हैं, हमें नहीं मालूम कि खैर क्या है शर क्या है। फिर इंसान जुल्म पर जुल्म करता चला जाता है और बज़ाहिर समझता है कि मैं तो साहिब ईमान हूँ, मेरी तो इतनी बड़ी दाढ़ी है, मुझे तो लोग हाजी साहब कहते हैं, मैं तो सालाना हज पर भी जाता हूँ और इतने लोगों को मैं ज़कात देता हूँ, और जुल्म का उसका ये हाल है कि पूरी कौम को उसने मुसीबत का शिकार कर रखा है। तो बहरहाल इंसान जो कुछ करता है अपनी मर्जी से करता है, और फिर हम जैसे लोग उसको तकदीर के हवाले कर देते हैं कि जी ये तो तकदीर का काम। तो अल्लाह की इजाज़त के बगैर मोमिन न बनने का मतलब ये कि इंसान अपनी सलाहियत को ज़ाया न करे, ये इंसान के ज़िम्मे, और दिल में तलब हक रखे, उसके बाद अल्लाह ताला उसको हिदायत भी देता है और उसको हाथ से पकड़ कर नेक रास्ते पर चलाता है। कुल इंजुरू माज़ा फिस समावाति वल अर्ज़, कुल आप कह दीजिए, उन्जुरू देखो जरा, माज़ा फिस समावाति वल अर्ज़ के आसमानों और जमीन में क्या क्या चीजें हैं, वमा तुग़नी आयातु वन्नुज़ुर अन क़ौमिन ला युमिनून, लेकिन जिन लोगों को ईमान लाना ही नहीं है उनके लिए निशानियां और आगाह करने वाले कुछ भी कारामद नहीं होते। यानी ए पैगंबर आप इनसे कह दीजिए कि तुम्हें निशानी चाहिए तो जमीन व आसमान की निशानियों को देखो, खुद अपने अंदर देखो, अल्लाह की निशानियां तुम्हें हर जगह बिखरी हुई नजर आई। उलमा फरमाते हैं कि इंसान को अल्लाह ने जो अकल दे रखी है वो दो किस्म की है, एक अकल माश है और एक अकल माद है। अकल माश का ताल्लुक दुनिया की जिंदगी से है कि दुनिया में इंसान अपने लिए कमाता है, कारोबार करता है, मुलाजमत करता है, जिंदगी आसान बनाने के लिए जद्दोजहद करता है, यहां उसकी अकल काम करती है। और अकल की दूसरी किस्म है अकल माद, कि इंसान को पता हो कि मैंने आखिरत में जाना है, अल्लाह को मैंने क्या जवाब देना है। तो जो आदमी दोनों अकसाम को इस्तेमाल करे तो उसी की अकल अकल कहलाएगी। अगर एक आदमी अकल माश में तो बहुत आगे हो, वो चांद पर कदम रख चुका है, वो जमीन के गहराइयों को मुसख़र कर चुका है, लेकिन उसको अकल माद का पता नहीं है तो उसकी अकल किसी काम की नहीं है। अकल तो वही काम की है जो आपको अल्लाह तक पहुंचाए। तो इसी की दावत अल्लाह दे रहा है कि देखो जरा जमीन व आसमान, जमीन व आसमान में गौर करो। जमीन व आसमान में गौर करने का मतलब कि चीजों की कैफियत को समझो, या आप यूं भी कह सकते हैं कि जो आजकल की साइंस और टेक्नोलॉजी है उसकी गहराइयों में जाओ ताकि तुम्हें कायनात का पता चले। और कायनात का पता क्यों चले, ताकि तुम कायनात के खालिक तक पहुंचो। अगर कोई शख्स दुनिया में आला तरीन साइंसदान है और वो खलाओं को फतह कर चुका है, जमीन के गहराइयों को मुसखर कर चुका है, लेकिन खला और जमीन के गहराई के खालिक को नहीं जानता, तो उसके इस तालीम का क्या फायदा और उसके इस अकल का क्या फायदा, जब वो उसका नतीजा उसको नहीं मिल सका। तो अल्लाह यही फरमा रहा है कि जमीन व आसमान में गौर करो, और इस गौर के नतीजे में क्या करो, इसके खालिक तक पहुंचने की कोशिश करो। और आगे अल्लाह ने फरमा दिया कि जिन लोगों ने ईमान लाना ही नहीं है, जिनके दिलों में हिदायत की तलब ही नहीं है, वमा तुग़नी आयात, न तो उनको आयतें फायदा देंगी, न उनको निशानियां फायदा देंगी, वह नुज़ुर नज़ीर की जमा है डराने वाले, और न उनको डराने वाले फायदा देंगे। यानी न तो पैगंबरों की तालीमात उनको फायदा दे सकती हैं, न अल्लाह की निशानियां उनको फायदा दे सकती हैं, न अल्लाह का कलाम उनको फायदा दे सकता है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर अंधेरा है। जब बर्तन उल्टा रख दिया जाए, आप उसके अंदर आब जमजम भी डालेंगे तो वो गिर पड़ेगा साइडों पर, बर्तन सीधा होगा तो कोई चीज अंदर जाएगी। तो अगर इंसान का मन सीधा होगा तो फिर आयात भी अंदर जाएंगी, निशानियां भी जाएंगी, पैगंबर की तालीमात भी जाएंगी। और अगर किसी ने दिल का बर्तन ही औंधा रखा हुआ है तो उसको फिर दुनिया की कौन सी चीज फायदा देगी, तो उसी की तरफ इशारा है। और आगे फरमाया फहल यंतज़िरूना इल्ला मिस्ल अय्याम अल्लज़ीन खलौ मिन क़ब्लिहिम, भला बताओ कि ये लोग इसके सिवा किस बात का इंतजार कर रहे हैं कि उस तरह के दिन ये भी देखें जैसे इनसे पहले के लोगों ने देखे। यानी ये क्यों ईमान नहीं लाते, ये किस चीज के मुंतजर है, कब तक ये इस कुफर पर डटे रहेंगे? क्या इनको वही इंतजार है जो पिछले कौम पर गुजरी थी? पीछे फिरौन की कौम के वाकयात पड़े हैं और नूह अलैहिस्सलाम की कौम के वाकयात पड़े, तो इनको भी इन्हीं की तरह के अय्याम चाहिए जो फिरौन को भुगतने पड़े, जो कौम नूह को भुगतने पड़े? तो क्या ये उसी के मुंतजर हैं? कुल आप कह दीजिए फंतज़िरू कि अच्छा
फिर इंतजार करो, इन्नी माकुम मिनल मुंतजरीन, मैं भी तुम्हारे साथ मुंतजर हूँ, फिर देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला का फैसला क्या होता है। थुम्मा नुनज्जी रुसुलना, फिर हम निजात देते हैं अपने पैगंबरों को, वल्लदीन आमनु, और उन लोगों को जो ईमान ले आते हैं। जब अजाब आता है तो अल्लाह की सुन्नत है कि वो पैगंबरों की भी हिफाजत फरमाता है और अहले ईमान की भी हिफाजत फरमाता है। कदालिका हक्का, इसी तरह हमने ये बात अपने जिम्मे ले रखी, अहले ईमान की हिफाजत करना अल्लाह ने अपने जिम्मे ले रखा है। अल्लाह ताला साहिब ईमान की हिफाजत करता है बशर्ते कि वो ईमान पर कायम रहे। क्या जिम्मे ले रखी है? नुनजिल मुमिनीन, कि हम तमाम मोमिनों को भी निजात दें। इसी तरह हमने ये बात अपने जिम्मे ले रखी है कि हम तमाम मोमिनों को भी निजात दें, यानी मोमिनीन को साहिब ईमान की नुसरत करना, उनको निजात देना अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जिम्मे ले रखा है।